हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय जय महाकाल एक्सपेरिमेंट। तो फ्रेंड्स, आज का जो मेरा एक्सपेरिमेंट है वो पानी में चलने वाला जहाज़ बनाने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, बहुत सिंपल तरीके से लगभग इसमें 50 रुपीज़ खर्च होगा बस। तो मैंने थर्माकोल ले रखा है, देखिए यहाँ पर ये कट किया गया है, लगभग ये 8 सेंटीमीटर के आसपास सब है, सब बराबर इक्वल है। और ये मैंने सेब लिया है, यहाँ पर देखिए नाव का इसी सेब दे दिया है, नाव रहता है सेब दे दिया। ये काट के इसी पे इसे सेट करता रहूँगा। उसके बाद ये भी पीछे सेट करूँगा, जैसे इसमें मोटर लगाऊंगा। एक मोटर लगाने में इसे चलाऊँगा, देखते रहिए किस तरह मोटर लगाता है। और ये जो है, ये जो रिएक्शन हुआ है यहाँ पर, आप मेरी चैनल में देख सकते हैं किस तरह से यहाँ पर रिएक्शन कुछ हुआ है। और यहाँ पर भी देख सकते हैं ये रिएक्शन का पिघल गया, आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं इसलिए हुआ है। तो गाइस, जैसा कि मैंने नोकिया का बैटरी ले रखा अपने देश का, ये रहा, इसमें वायर फिट कर दिया है। और इसे थर्माकोल जो है इसे कट करता हूँ, जो सेब है। गाइस, कट कर लेता हूँ, तब उसके बाद दिखाता हूँ, तब ये वीडियो स्टार्ट करता हूँ। तो गाइस, मैंने ये कट कर दिया। अभी इस तरह इसके सेब लगा दूँगा, और ये जो सेब है इस तरह लगा दूँगा ग्लू गन से। और ये जो है पीछे का पार्ट है इस तरह लगा दूँगा। अब चलिए इसे सेव करते हैं ग्लू गन से। तो गाइस, मैंने ग्लू गन ले लिया है, देखिए एंड में ले लिया है। अब इसे यहाँ पर इस वाली जो लाइन है इस पर गिराता हूँ। तो हल्का हल्का थर्माकोल तो पिघलेगा ये उसे, तो इसे लेकर अच्छी तरीके से चिपका देता हूँ। तो गाइस, चिपकाने में टाइम लगेगा, इसलिए मैं अच्छी तरीके से चिपका लूँगा, तब दिखाऊँगा सेब कैसा है। तो गाइस, मैंने लास्ट पार्ट जा रहा हूँ चिपकाने। पहले इस पर ग्लू साइड का है, पहले इस वाले पर ग्लू गन लगाता हूँ। हम देख सकते हैं जैसा कि थोड़े से ग्लू गन में चिपक जा रहे हैं, पिघल नहीं रहा है, ये सबसे बड़ी बात है। गाइस, मेरा सेब तैयार हो गया। तो गाइस, जैसा कि मैंने इसे सेब दे दिया है, सेब बन गया, देख सकते हैं यहाँ पर, जैसा कि यहाँ पर पीला है सामने, इसीलिए पानी का ये दबाव मतलब काट कर इस साइड से निकलता है। यहाँ पर मैंने इसे दे दिया, जैसा कि अब नाव बन गया। इसमें जाना पंखी लगाने की सारे चलेगा ही। जैसा कि आज मेरा स्केल बड़ा, वैसे मैंने ये थर्माकोल कटन ले लिया है। यहाँ बहुत बड़ा इसमें यहाँ पर है, अच्छी तरीके से आ भी रहा, तो हो तो जा रहा है। अब इसे सीधा लेता हूँ, नहीं हो पा रहा है, टेढ़ा चला जा रहा है। हमें लेना है सीधा, तो इसी का उपयोग करूँगा। ये साइज भी सही है, यहाँ पर इस तरह अच्छे से खाच लेता हूँ। यहाँ पर इस तरह अच्छे से खाच लेता हूँ। और जो मोटर का साइज मैंने सेट किया हुआ है, अब यहाँ पर इस तरह अच्छी तरीके से देख लेता हूँ साइज कैसा है, कितना बड़ा है। थोड़ा सा और बड़ा चाहिए हमें, यहाँ से यहाँ तक कट कर दूँगा। तो गाइस, इसे कट कर देता हूँ अच्छी तरीके से। तो गाइस, इसके लिए मैंने एक ग्लू गन ले लिया, जो लाइन में इसमें स्टार्ट है, गर्म हो रहा है। और ये 3 मैंने चम्मच ले रखा है, किससे मैं काटा हूँ आपको दिखा भी सकता हूँ किससे मैंने इसे काटा है। मैंने सीजर ले रखा है बड़ा वाला। अब इसे इसी साइज़ का काटना होगा, सब एक सेम साइज होना चाहिए। इसे नाप लेता हूँ अच्छी तरीके से। यहाँ से इस तरह के इस शेप में मैंने इसे काट दिया है यहाँ से। और इसके लिए मैंने एक मोटर रखा है, जिसमें वायर सेट कर रखा है। और इसके लिए मुझे चाहिए ये जो ये रहता है, इस पर अच्छे तरीके से मैं इसे फंसा दूंगा। अब इस पर सेट करूँगा ग्लू गन से। इसके लिए कटर चाहिए, थर्माकोल कटर। चलिए इसे बनाते हैं।
जैसा कि गाइस ये ग्लू गन का स्टिक है, इसमें लगा देता है। मेरा ख़त्म हो गया, इसलिए मैं आधा हाफ ये है, आधा ये हाफ साइड है, इसे सेट कर देता हूँ अच्छे तरीके से। जैसे कि यहाँ पर फिट रहा अच्छे तरीके से। तो गाइस ये मोटर है, ये रिफिन है जो आता है, तो इस पर सेट करना पड़ेगा इस तरह। तो मैंने एक मोटा स्ट्रिप फिटर रखा है इसे टेक के लिए। अब इसे हल्का से इस तरह करता हूँ, इसके ऊपर से हल्का से इस तरह लगा देता हूँ। हाँ, इस पर मैंने ये वाला भी सेट कर दिया रिफिन के साथ। अभी इस तरह सेट कर देता हूँ इसे अच्छी तरीके से। अब ये मैंने ले लिया ये चम्मच, अब इसे ज़रा हम सेट करने। अभी इस तरह जो है ये इस तरह रहेगा एक से, पहले इसको चिपका लेता हूँ अच्छी तरीके से। तो गाइस मैंने ऐसा से बना लिया, देख रहे हैं जैसा कि ये डायरेक्शन इस साइड है, ये जो खाल है इस साइड, ये भी खाल इस साइड, इसका अपोजिट मतलब अपोजिट डायरेक्शन में। यहाँ पर ग्लू गन लगाता हूँ अच्छे तरीके से। इसके बाद यहाँ पर ये इस तरह चिपका देता हूँ। अभी एक जो ये चम्मच है, जो चम्मच का बना हुआ है, ये अभी बाकी चिपकाने के लिए अभी भी ये चिपक जाएगा, तभी से मैं चिपकाता हूँ। तो गाइस मैंने वो भी जो था ये भी चम्मच लगा दिया, अब इसे अच्छी तरीके से चिपका देता हूँ। तो गाइस मैंने इसे अच्छी तरीके से चिपका लिया है। ये जो यहाँ पर सामने का जो होल दिख रहा है 3, इसे मैंने बंद कर दिया है। बस एक ये लेने के लिए ऊपर कर देता हूँ, ये रहेगा। यहाँ से मैंने जितना भी होल इसे ग्लू गन से बंद कर दिया है। तो गाइस जब तक चलता रहेगा, यहाँ से पानी जाने की कोई संभावना नहीं है। तो यहाँ पर इसे हम सेट करते हैं ग्लू गन से। यहाँ पर इस तरह लगाता हूँ, इस तरह सेव कर देता हूँ। तो गाइस ये मेरी बैटरी, इस पर भी ग्लू गन लगाता हूँ अच्छे तरीके से। अब इसे साइड में यहाँ पर कॉर्नर में यहाँ पर चिपका देता हूँ अच्छे तरीके से। अब इसे आपको स्टार्ट करके दिखा भी सकता हूँ, रुकिए थोड़ा। तो गाइस जैसा कि मैंने ये इसमें जरा टच करवाने, ये मैंने सेट कर लिया है। जब ये इस तरह डायरेक्शन चलेगा तो सीधा आ जाएगा ये। तो मैं इसे टच कराता हूँ, इसे पैर पकड़ लेता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं बहुत तेज़ी से घूम रहा है, पूरी बैटरी चार्ज है इस समय। बहुत तेज़ी से में हवा भी लग रहा है इससे। तो गाइस जब इस तरह चलेगा ये, तो हम इसे लेकर जाकर पानी में पेटे फ्री करते हैं, देखते हैं क्या होता है। तो गाइस देखिए जब इस तरह घूम रहा है तो सीधे भागेगा। गाइस मेरा ये जो जहाज़ है पानी का तैयार हो चुका है। गाइस जैसा देख सकते हैं यहाँ पर मेरे नाव पर एक्सपेरिमेंट का नाम लिखा गया है। यहाँ पर मैंने इस वायर को जो यहाँ पर मुझे जोड़ना पड़ेगा, जो वायर था मैंने जोड़ा था। यहाँ पर मैंने कुछ यहाँ पर रस्सी बांध चुका हूँ, ताकि अगर बीच में भी कहीं अड़क जाए तो उधर साइड में चला जाए तो इसे वापस ले सकूँ। जैसा कि मैं इसे केबल को जोड़ता हूँ, जैसा कि देख सकते हैं अभी भी पानी फेंकने लगा, चलने लगा ये नाव। लगभग कुछ दूरी जा चुकी है, देख सकते हैं। जैसा कि गाइस आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ से इस सीढ़ी से छुड़ा हुआ था। यहाँ पर जो सीढ़ी है, मैं उस सीढ़ी के आसपास लगभग पहुँचने वाला है। जैसा कि देख सकते हैं बहुत लगभग आधा ज़्यादा पार कर चुका है, बहुत स्पीड में जा रही है, जैसा कि आप देख भी सकते हैं अच्छी तरीके से। तो गाइस जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर हल्का हल्का जो पौधे हुए हुए हैं, यहाँ पर मैंने इस कलर से दिया हुआ, जैसा कि उस जहाँ बैठा जाता है वहाँ पर देख सकते हैं। जैसा कि यहाँ पर कुछ लोग हैं, जैसे कि मतलब आसपास के जो तालाब के लोग थे वही आए हुए हैं। यहाँ पर देख सकते हैं जैसे कि यहाँ पर नाव आ चुकी है, जैसे कि मैं आपको दिखा भी सकता हूँ। लगभग इस पार पहुँचने वाली है। यहाँ पर आप देख सकते हैं गाइस, अच्छी तरीके से देख लीजिए। यहाँ पर लगभग नाव भी चल रही, जैसा कि वहाँ पर देख सकते हैं लगभग आसपास आने वाली है। आपको दिखा सकता हूँ अच्छी तरीके से। हमको लगता है लगभग आधा ज़्यादा आ चुकी है, बस आने वाली है। हेलो
जैसा कि आज देख सकते हैं यहाँ पर आ चुकी है नाव, अच्छी तरीके से देख सकते हैं अपने गाइस। जैसा कि फिर सबको दिखा सकता हूँ यहाँ पे मतलब इस साइड वहाँ पर आने वाली, जैसा कि वहाँ पर देख सकते हैं अच्छी तरीके से वहाँ पर मेरी नाव है, यहाँ पर मतलब आसपास आने वाली है। जैसे कि नाव बहुत छोटा दिखा रहा है पानी में, क्योंकि तालाब बहुत ऊँचे मतलब सतह पर है, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो गाइस इस वीडियो को बनाने में बहुत मेहनत लगी, एक लाइक और एक सब्सक्राइब तो बनता ही है। साथ साथ वीडियो कैसे लगी कमेंट कीजिएगा।